माँ भारती को प्रणाम करता हूँ। आप सबके गुरु माता पिता को प्रणाम करता हूँ। बच्चों, बोध छाला और सभी लोगों को सुबह सुबह की राम राम। आज हम कफ को जानेंगे। कफ क्या होता है, ये बच्चों को या लोगों को कैसे परेशान कर सकता है। आज हम जानेंगे काली मिर्च के बारे में, काली मिर्च का भाग्य से संबंध क्या है। आज हम ये भी जानेंगे कि क्यों ऐसा होता है कि कफ की वजह से बच्चों के दिमाग पर बहुत बुरा असर पड़ता है। लेकिन सबसे पहले शास्त्रों की वाणी। अध्याय 3 श्लोक 13 का अर्थ बता रहा हूं और ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। प्रभु कहते हैं, यज्ञ से बचे हुए अन्न को खाने वाले श्रेष्ठ पुरुष सब पापों से मुक्त होते हैं। ध्यान से सुनना है। और आगे वो कहते हैं कि जो पापी लोग अपना शरीर पालने के लिए ही अन्न पकाते हैं वह पाप को ही खाते हैं। यहां यज्ञ का अर्थ बहुत बड़ा है। यज्ञ को कर्म कहा गया है, यज्ञ को दान कहा गया है। यज्ञ के अन्न को दान करना है। तो जो लोग यज्ञ करते हैं, अपने अन्न में से देवताओं को अन्न देते हैं, जो लोग लोगों में उस अन्न को वितरित करते हैं और फिर स्वयं भी प्राप्त करते हैं, वह तो है प्रसाद। और निकृष्ट हैं वो लोग जिनको दुनियादारी से कोई मतलब नहीं, समाज के कल्याण से कोई मतलब नहीं, देवताओं से कोई मतलब नहीं। वह सिर्फ अपने लिए खाते हैं, अपने लिए काम करते हैं, अपने ही आनंद में रहते हैं। ऐसे लोगों को जीवन के लक्ष्य प्राप्त नहीं होते, प्रभु की कृपा प्राप्त नहीं होती और इन्हें भगवान निकृष्ट प्राणी कहते हैं। आइए विषय पर बात करते हैं। चरक संहिता के अनुसार जो भोजन हम खाते हैं तथा हमारे शरीर भी मिट्टी, अग्नि, जल, वायु तथा आकाश नाम के 5 तत्व, जिसे पंचभूत कहते हैं, उनसे बना होता है। भोजन भी और शरीर भी। अब शरीर में ये पंच तत्व रस यानी केमिकल्स, रक्त, मांस, वसा यानी फैट, अस्थि, मज्जा और वीर्य नाम की धातु, इन्हें कहते हैं धातुओं के रूप में होते हैं। और ध्यान से सुनिए प्लीज, खासतौर से वो लोग जिनको भोजन क्या है ये पता नहीं होता, वो सिर्फ इसे पेट और जबान का ही एक साधन मानते हैं। भोजन का कार्य इन धातुओं का पोषण करना है, इनके मध्य में संतुलन बनाए रखना है और पाचन क्रिया को जारी रखना है। जो भोजन खाया जाता है वह पहले रस में परिवर्तित होता है, उसके बाद उससे रक्त बनता है, फिर मांस बनता है, फिर अन्य धातुओं की वृद्धि होती है। पाचन प्रक्रिया के दौरान एक हल्की सी प्रतिक्रिया होती है हमारे शरीर में और उस प्रतिक्रिया से एक झागदार पदार्थ बनता है हमारे शरीर में, इसे कफ कहते हैं। ठीक समझ रहे ना सारी बात। भोजन, शरीर, पंचतत्व, उससे रक्त आदि बनना और रस के बाद की प्रक्रियाएं और वो झागदार पदार्थ का बनना जो कफ कहलाता है। ठीक। चिकित्सा विज्ञान के मुताबिक कफ शरीर में आलस्य उत्पन्न करता है, नीरसता उत्पन्न करता है, उदासीनता उत्पन्न करता है, निष्काम बनाता है, तनावग्रस्त बनाता है। और खास तौर से यदि आपके शरीर में कफ अधिक है तो सुबह बहुत कमजोरी महसूस करेंगे, उठने में बहुत दिक्कत महसूस करेंगे। मिला है क्यों? क्या क्यों है ये? बच्चे सुबह आंख तो खोल रहे हैं, उठ नहीं रहे। आप में से बहुत सारे लोग आंख तो खोल रहे हैं, उठने की हिम्मत नहीं हो रही है, उठने का मन नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि कफ अंदर जमा है। जब बहुत सारे लोगों से हम कहते हैं हम कफ है आपको, तो कहते नहीं, मुझे मेरा गला तो ठीक है, मुझे जुकाम तो नहीं है, मुझे खांसी भी नहीं आ रही है। मैं उस झागदार पदार्थ की बात कर रहा हूं जो शरीर के अंदर है और हमारी प्रकृति है, जो प्रकृति है, नेचर है बॉडी की। और सुनिए, सुबह उठने में दिक्कत होती है, इसके अलावा कफ से ही व्यक्ति में मोटापा भी बढ़ता है, जोड़ों की समस्या बढ़ती है और
तो कफ से जो पीड़ित व्यक्ति है या बच्चा, अब आप समझ रहे हैं, आप कह रहे हैं बच्चा पढ़ता नहीं, या जो वो पढ़ता है उसे वो याद नहीं रहता। बच्चे को हम डांटने लगते हैं। टीचर्स भी ये गलती करते हैं। टीचर्स बच्चों को पढ़ाते हैं तो बच्चों की समझ टीचर्स को होनी चाहिए। केवल विषयों की समझ से कोई शिक्षक नहीं बनता। खैर, वो तो दूसरी बात हो गई। फिर तो ये देखें कहीं ऐसा तो नहीं कफ उसके अंदर भरा पड़ा हो जिसकी वजह से उसे याद ही नहीं रहता है, और जब बच्चों को याद नहीं रहता तो अरुचि उत्पन्न होने लगती है, इसकी वजह से वो पढ़ने नहीं बैठता, शरीर साथ नहीं देता, आलस्य उसमें रहता है। ऐसा तो नहीं होता। यही वो कफ है जो अगर शरीर में बन रहा है तो ये आगे जाके बड़ी बड़ी बीमारियों की जड़ बनता है। कफ से बचने के उपाय जरूर करना है और उसे ठीक हो जाएगा। घबराइए नहीं, घबराने से कुछ भी नहीं होता, बस ध्यान से सुनते जाइए और वह उपाय करते चले जाइए जो मैं आपको बता रहा हूं। अगर आपने इन उपायों को व्यवहार में लाया तो कफ की समस्या आपको फिर परेशान नहीं करेगी। ठीक है ना? हमने ये जाना है शरीर और भोजन एक निश्चित प्रकृति के अनुसार होना चाहिए जिससे हमारे पंच तत्व दोष युक्त ना हो। कफ का अर्थ केवल खांसने या नाक बंद होने से ही नहीं है, बल्कि ये अंदर का पदार्थ है जो हमारे शरीर के विकास के लिए घातक सिद्ध होता है और शरीर में अनेक दोष उत्पन्न होने लगते हैं। और वो क्या लक्षण होते हैं जिनसे ये पता लगता है कि हम कफ से पीड़ित हैं, वो मैं आपको बता चुका हूँ। और साथ साथ हमने ये जाना कि क्यों कफ की वजह से बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं या बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। अब लेता हूं एक व्यथा। मैं जो व्यथा ले रहा हूं ये प्रश्न से ही समझ जाएं, क्योंकि इन्होंने नाम बताने से मना किया है। बच्ची का मामला है, शादी में इंटरेस्ट नहीं है, शादी कब तक होगी ये जानना चाहते हैं कि माँ। इंटरेस्ट क्रिएट हो जाएगा, कुछ कारण रहे जिसकी वजह से शादी में इंटरेस्ट खत्म हो गया। ये कारण थोड़े से पुराने हैं, 2 से 3 वर्ष पुराने ये कारण हैं, इसलिए ऐसा हुआ है। अगले वर्ष इंटरेस्ट भी हो जाएगा, विवाह भी हो जाएगा। ज़्यादा प्रेशराइज करने की आवश्यकता नहीं। उपाय बताकर करूँगा क्या, क्योंकि यहाँ इस वक्त स्पष्ट दिख रहा है कि ये ठाने बैठी हैं कि ये उपाय नहीं करेंगी, ये शादी नहीं अभी करना चाहती है। उपाय आपके करने से कुछ होगा नहीं। बाकी लोग भी ध्यान दें, जब आप ये पूछते हैं कि बच्चे का विवाह कब होगा आदि आदि उपाय पूछते हैं तो वो उपाय बच्चे को ही करने हैं, माता पिता के करने से कुछ नहीं होगा। खैर, इस केस में अप्रैल के बाद से स्थिति बदलेगी और दिसंबर 2019 तक आते आते विवाह के चांसेस हैं। हाँ, इतना मैं आपको स्पष्ट कह दूं कि विवाह के चांसेस कमज़ोर हैं। विवाह बहुत अच्छा परिणाम नहीं देगा, या ये संभव है कि बिटिया उसको जानती है, इस वजह से वह विवाह में रुचि नहीं ले रही है। खैर, मानसिकता बदलते देर नहीं लगती है, प्रभु से प्रार्थना करते हैं। आइए विषय पर आते हैं। कफ दोष बढ़ने से मुंह में मीठे का स्वाद गड़बड़ा जाता है। दूसरी चीज, त्वचा पीली होती है और शरीर में ठंडापन सा रहता है, खुजली होती है और मूत्र और पसीने से जुड़ी हुई समस्याएं अक्सर होती रहती हैं। कफ से एक अजीब सी बेचैनी उत्पन्न होती है। कफ की वजह से साइनसाइटिस हो जा सकता है, कोल्ड रह सकता है, मुंह और आंख से एक म्यूकस का सिक्रेशन होता है। मुंह से और आंख से जैसे लार है या पानी है, इस प्रकार की चीजों का सिक्रेशन होता है। कफ की वजह से, या जो भी कफ प्रकृति के लोग हैं, कफ उनका सही नहीं है, उन्हें अस्थमा होने की डर बना रहता है, परेशानी बनी रहती है। गले की खराशें आसानी से जाती नहीं है, खांसी और डायबिटीज जैसी परेशानियां आसानी से पकड़ सकती हैं ऐसे लोगों को। मन की सुस्ती रहती है,
काम के किसी भी प्रकार में ये बहुत ज़्यादा रुचि नहीं लेते, उदासीन रहते हैं, इन्हें अवसाद बहुत जल्दी घेरता है, नींद बहुत आती है, कहीं भी बैठते ही झपकी मारनी शुरू करते हैं, उत्सुकता बहुत ज़्यादा हर चीज़ की बनी रहती है, परंतु शरीर की गति बहुत धीमी होती है और मन में कफ लालच बहुत उत्पन्न करता है। ये प्रकृति इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये शरीर में जो दोष दे रही है तो दे रही है, साथ ही साथ ये मानसिक और व्यवहार जनित दोष भी दे रही है। खैर, परेशानियां तो अपनी जगह है ही है, लेकिन कफ से बचने के लिए उपाय क्या करने हैं? सबसे पहला उपाय, और मुझे मालूम है ज्यादातर लोग नहीं करेंगे, और वो ये है, सुबह जल्दी उठना चाहिए, सूर्य उदय से पहले उठना चाहिए, सूर्य का स्वागत करने के लिए तैयार रहें और कसरत करनी चाहिए और सुबह सुबह खेलना चाहिए। बच्चों को ही नहीं, बड़ों को भी खेलना चाहिए। वे बड़े होने का मतलब ये थोड़ी हम अपना बचपना छोड़ देंगे, थोड़ा सी मजाक खेल कूद जब तक शरीर साथ दे जरूर कीजिएगा। कफ का एक बहुत बड़ा कारण है इनडिसिप्लिन, अनियमित दिनचर्या। सुबह जल्दी उठने से शरीर एक नियम में स्वतः ढलना शुरू हो जाता है। सुबह उठकर ऐसा मत कीजिए घर में बैठे रह जाए, थोड़ा सा टहल लीजिए। सुबह की जो ताजी हवा होती है उसका आनंद ले लीजिए। ताजी हवा से बढ़कर और सूर्य के प्रथम किरण से बढ़कर आसानी से कोई और औषधि मिलेगी नहीं आपको। हल्का फुल्का या सघन व्यायाम कीजिए खुले में, और सबसे बढ़िया है प्राणायाम कीजिए, कुछ योग अभ्यास कीजिए। इन सब से आपका कफ नियंत्रित रहेगा। कुछ वनस्पतियां भी हैं जो कफ के शमन के लिए बड़ी जरूरी हैं, लेकिन इनके बारे में जानने से पहले मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क राशि का हाल जान लेते हैं। मेष राशि, दिन आपके लिए अच्छा है, जम के अपना कार्य कीजिए। मेहनत जरूर बहुत ज्यादा करनी पड़ सकती है, लेकिन फिर भी यदि आप लगातार अपना कार्य करते रहे, धैर्यपूर्वक अपना कार्य करते रहे, तो एक दो जगह से निराशा हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, कहीं ऐसी जगह आपका काम बन सकता है जहां आपने सोचा भी नहीं होगा। इसलिए अपने एफर्ट्स को कमजोर मत कीजिएगा, शांत रखिएगा, सावधानी जरूर रखिएगा। आग, केमिकल से थोड़ा सा अलर्ट रहना है, वाहन ध्यान से चलाना है, और किसी भी व्यक्ति से कोई बात करे, कोई वायदा करे तो बहुत सोच समझ कर कीजिएगा, अन्यथा प्रतिष्ठा की हानि हो सकती है। उपाय क्या करेंगे? इस दिन को बेहतर बनाने के लिए पके हुए भोजन का दान कर दीजिएगा, बस सब ठीक होगा। वृषभ राशि, क्रोध बहुत आएगा, यात्रा भी करनी पड़ सकती है। यात्रा में भी क्रोध आ सकता है, हो सकता है गाड़ी की वजह से क्रोध आ जाए, हो सकता है किसी और पर क्रोध आ जाए, और उसकी वजह से कुछ गड़बड़ होती हुई आज दिखाई दे रही। कुछ सावधानी रखिएगा। यह दिन बहुत अच्छे से काम करके प्रतिष्ठा हासिल करने के लिए है, क्रोध करने से सब बेकार हो जाएगा। सो डट के काम कीजिए, मन को प्रसन्न रखिए। भाग्य पक्ष रुक के फल देगा, लेकिन देगा तो बस आप उपाय कर लीजिए। उपाय क्या करना है? ओम नमः शिवाय मुस्कुराहट के साथ ये जप कीजिए या अर्गला स्त्रोत का पाठ कीजिए, फिर अपने काम पर जुटिए, फिर सब ठीक करेंगे। मिथुन राशि, आपके लिए यह दिन थोड़ा स्वास्थ्य की दृष्टि से अच्छा नहीं दिख रहा और गले को परेशानी हो सकती है, दांतों को दिक्कत हो सकती है। अपना काम करते रहिएगा और कुछ सावधानियां जरूर बरतिएगा। ठंडी चीज से बचने की कोशिश करें इस दिन ऐसी चीजें जो आपके पेट को नुकसान पहुंचाती हैं उनका प्रयोग मत कीजिए। और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि इस दिन गणेश जी का जप जरूर कर लीजिए। अभी बैठिए, जितना वक्त लगे ओम गणगणपताय नमः, ओम गणगणपताय नमः का जप करिए, फिर अपने काम पे जुटिए और एक उपाय कर लीजिएगा, और पके हुए भोजन का दान जरूर कर दें, तो मुझे सब ठीक करेंगे। कर्क राशि, समय आपके लिए अनुकूल है। इस समय में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, कोई नया आइडिया आ सकता है, कुछ बढ़िया आप काम कर सकते हैं, लोगों का सहयोग मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और आप भी रिलैक्स्ड रहेंगे। लेकिन सावधानी, इस दिन भोजन बहुत सोच समझ कर लीजिएगा,
और कोई नया रिश्ता ना जोड़ें तो अच्छा, और जोड़ें तो उपाय जरूर कर लीजिएगा। इस दिन आपका उपाय है हंग हनुमते नमः का जप करना, करके अपने काम पर जुटिए, तो सब बढ़िया करेंगे। अब एक व्यथा लेते हैं, और ये व्यथा है विकास सक्सेना जी की। कह रहे हैं गुरु चरण स्पर्श, मैं आपका प्रोग्राम काफ़ी समय से लगातार देखता हूँ, आपके दर्शनों से सुप्रभात कर लेता हूँ, और मेरी एक समस्या है, इसका हल बताइए। समस्या ये है, जीवन स्थिर नहीं हो पा रहा, नौकरी 2 साल के बाद बदलनी पड़ती है, मकान बनाने की भी सोच रहा हूँ, बच्चों की लाइफ को लेकर टेंशन देता है, पूरी लाइफ ऐसा रहेगा, कुछ हल बताइए। नहीं रहेगा, ऐसा नहीं रहेगा। ये फिलहाल जो आपका समय चल रहा है ये सही नहीं चल रहा है, लेकिन ये फरवरी 2019 से बेहतर होना शुरू होगा। कुछ नया आप सीखेंगे और उससे चीज़ें आपकी ज़िंदगी में बेहतर हो जाएंगी। आप एक चांदी का छल्ला अपने फर्स्ट फिंगर में पहन लीजिए और रोज़ाना का एक नियम बना लीजिएगा, गाय कुत्ते कौवे को एक एक रोटी निकाल दीजिएगा। बस मेहनत से अपना काम कीजिए। वाणी दोष है, इसलिए जो बुध के उपाय मैं अक्सर बताता हूँ ज़रूर कर लीजिएगा। चूँकि आप तो मुझे रोज़ देखते ही हैं, आपको पता होगा बुध के क्या मैंने उपाय बताए थे। बाकी सब ठीक होगा, चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम कफ की बात कर रहे थे और हमने कुछ उपाय उसके जाने। कफ के लिए काली मिर्च का प्रयोग बड़ा विशेष होता है। एक और चीज़ बताऊं मैं आपको, काली मिर्च किस्मत बनाने में भी बहुत मदद करती है। जी हाँ, ये बड़ी अजीब अजीब सी बातें हैं कि नहीं है, लेकिन है और इसका लाभ होता है। तो जो व्यक्ति कफ से पीड़ित होता है वो अपने काम कर नहीं पाता और अवसाद से ग्रसित होकर बहुत नुकसान भी जीवन में उठा जाता है, खासतौर से बच्चा पार्टी। आपको इसके उपाय जरूर करने में अभी बता रहा हूं, लेकिन सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि का हल बता देता हूं। सिंह राशि, यह दिन आपके लिए थोड़ा संभल के चलने वाला है। किसी को धन देते वक्त थोड़ा ध्यान रखिएगा, कीमती चीज सौंपते वक्त भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, और किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से आपकी जिंदगी में कोई परेशानी हो सकती है, इसका ध्यान रखें। सावधानी, इस दिन आंख मूंद कर किसी पर विश्वास नहीं करें, और जो कार्य आप कर नहीं सकते उसके बारे में कोई वचन भी ना दें, नहीं तो नुकसान होगा। उपाय क्या करना है, सूर्य के सामने खड़े होकर गायत्री मंत्र का जप करें, फिर अपने काम पर जुटिए, प्रभु जी सब ठीक करेंगे। कन्या राशि, आपके लिए यह समय अनुकूल है। इस समय का सदुपयोग करने से आपको लाभ होगा। अचानक कुछ यात्रा आदि भी हो सकती है और उससे आपको लाभ भी हो सकता है, परंतु कुछ सावधानियां रखनी है। आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से पित्त की यदि आपको समस्या, रक्त की यदि आपको समस्या, गले की यदि आपको समस्या है तो ध्यान रखें। और दूसरी बात, आज क्रोध बहुत कर सकते हैं जिसकी वजह से रिश्ते नातों में परेशानी उत्पन्न हो सकती है। उपाय क्या करेंगे, दिन को बेहतर बनाने के लिए आप काले तिल, थोड़े से काले तिल, वो 2-3 काले तिल ले लीजिएगा और कोई भी घर के आगे नाली नाला जो मिले उसमें बहा दीजिएगा। प्रभु जी को याद कीजिएगा, अपने काम से जुटिएगा, सब ठीक होगा। तुला राशि, आपको आगे बढ़ने के अवसर मिल तो सकते हैं, लेकिन थोड़ा कठिनाई से। हो सकता है कोई आपकी इंसल्ट कर दे, और यह भी हो सकता है कि किसी से आप इंसल्टेड हो या आप ऐसा महसूस करें। यह दिन लिखने पढ़ने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा है, विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा है। इस दिन आप कुछ सावधानियां बरतें। जो सबसे बड़ी सावधानी है वो ये है, अपने बारे में झूठ मत बोलिएगा, किसी के लिए झूठी गवाही मत दीजिएगा, किसी के कागजों के लिए बिना पढ़े दस्तखत मत कर दीजिएगा। इसके साथ साथ जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि किसी मित्र को दुश्मन ना बना दें आप। उपाय करिए, सब ठीक होगा। अंग अंगारकाय नमः, अंग अंगारकाय नमः, अंग अंगारकाय नमः, अंग अंगारकाय नमः, इसका जप करते रहिए, अपने काम पर जुट जाइए, प्रभु जी सब ठीक करेंगे। वृश्चिक राशि, चोट का भय है, इसलिए संभल के थोड़ा सा रहना है। उसके साथ साथ यदि आप खाना पकाते हैं या आग के साथ कोई काम करते हैं तो भी थोड़ा सा अलर्ट रहिए। इस दिन बड़े भाई
बहनों की वजह से आपको अच्छा लगेगा, आशा का संचार होगा। कुछ सावधानियां जरूर जो आपको बरतनी है वो ये है, इस दिन बहुत सोच समझकर ही कुछ बोलिएगा और इस दिन भोजन ऐसा लीजिएगा जिसे आप पचा सके, नहीं तो उसकी वजह से गड़बड़ हो सकती है, कुछ काम भी छूट सकते हैं। उपाय करें, लाल धागा दाहिनी कलाई में बांधें और अपने काम पर जुटे तो उससे आप ठीक करेंगे। विषय पर आते हैं। आयुर्वेद के अनुसार काली मिर्च, अदरक और जीरा ये कफ का शमन करने के लिए रामबाण माने गए। ऐसा नहीं कि जुकाम होने पर ही इसे खाना, तब भी खा सकते हैं, लेकिन जिनको कफ की दिक्कत रहती है, वो लक्षण रहते हैं जो मैंने बताया, वो इसे खाएं रोजाना। कैसे? सुबह उठने के बाद 5 दाने काली मिर्च के ले लें और उसे चबाकर जो सामान्य ताप का पानी है वह पी लें। कुछ दिन थोड़ा सा मिर्चें लगेंगी, लेकिन कफ की समस्या खत्म हो जाएगी। कफ से बचने के लिए सूर्यास्त के बाद दूध या दूध से बने हुए पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। कफ से बचने के लिए ठंडा भोजन नहीं करना चाहिए, बासी भोजन नहीं करना चाहिए, रखा हुआ भोजन नहीं करना चाहिए। आयुर्वेद में ये निषेध है। बहुत ज्यादा मीठा खाने वाले व्यक्ति में कफ की समस्या पाई जाती है और कफ आपको मजबूर करेगा मिठाई खाने के लिए। जब बढ़ेगा तो मजबूर करेगा मिठाई खाने के लिए। इसलिए संयमित होकर मिठाई खाइएगा, तो क्योंकि कफ की अधिकता जिस शरीर में होगी उसको डायबिटीज होने का डर रहता है। अच्छा, मैंने काली मिर्च का वर्णन किया, तो जो काली मिर्च कफ दूर कर सकती है वह आपकी जिंदगी भी बेहतर कर सकती है। ये उपाय करिए, बहुत काम आएंगे आपके, बहुत मालामाल हो जाएंगे। मैं कभी ऐसा तो नहीं कहता हूं, लेकिन इतना जरूर है कि यदि संपन्नता आप चाहते हैं तो एक उपाय करें। वो क्या? काली मिर्च के 5 दानों का ये उपाय है। काली मिर्च के 5 दाने लीजिए और उसे अपने सर पर 7 बार इस प्रकार से उतारिए और किसी चौराहे पे खड़े होकर या सुनसान स्थान पर उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम में इसको फेंक दीजिए और 5वां दाना ऊपर आसमान की तरफ फेंक दीजिए। अपने प्रभु को याद कीजिए, पूरे आस्था और विश्वास के साथ ये अजीब व गरीब उपाय कीजिए, अच्छा होगा। और अब बात करता हूं उनकी जिनका है आज हैप्पी बर्थडे। दीर्घायुरारोग्यमस्तु, सुयशः भवतु, विजयः भवतु, जन्मदिन शुभेच्छा। आपके आगे आने वाले 12 महीने बहुत अच्छे हैं। जम के कार्य कीजिए, कुछ नया सीखने करने को आपको मिलेगा। इन 12 महीनों में आप कुछ नए मित्रों की मदद से आगे बढ़ सकते हैं, कोई पार्टनरशिप आदि भी हो सकती है। लेकिन इन 12 महीनों में 2-3 समस्याएं हैं। पुराने मित्र ना छूट जाए, एक तो ये बात। दूसरी चीज, पुराना कार्य ना छूट जाए, ये भी एक समस्या है। लेकिन फिर भी किस्मत बेहतर हो रही है और आप खास तौर से जून के बाद से तरक्की करेंगे। इसीलिए इन 12 महीनों का सदुपयोग करना है। सावधानी क्या रखनी है इन 12 महीनों में? वाणी दोष उत्पन्न होगा। आपका जो भी नुकसान होगा वो 2 ही कार्य से होगा, जल्दी में कहीं धन लगा देने से और या फिर गलत कुछ ऐसा बोल देने से। इन 2 का ध्यान रखिएगा आप। आपके जो बहुत बढ़िया महीने हैं वो है मई और उसके बाद आएगा आपका जुलाई, अगस्त और उसके बाद जनवरी और फरवरी। ये वो महीने जिसमें आपको तरक्की करने के मौके मिलेंगे। इस समय में किए गए कार्य का आपको जीवन में बहुत लाभ मिलेगा। उपाय क्या करना है? तांबे के 3 सिक्के हरे रंग के धागे में अपने गले में छोटे भाई बहन या उस समान किसी व्यक्ति के हाथ से पहन लीजिए। देखिए, अच्छा होगा। ऑल द बेस्ट। और अब मैं आपको बताता हूं धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि का हाल। धनु राशि, यह दिन आपके लिए अच्छा है, धनदायक दिन यह सिद्ध हो सकता है। इसीलिए इस दिन का सही तरीके से इस्तेमाल कीजिएगा। यह दिन कुछ नई चीजें खरीदवा सकता है और अच्छा है कि आप इस दिन कुछ नया खरीद लें। उससे
आपका धन यूटिलाइज भी हो जाएगा। आगे बढ़ने के लिए दिन बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ सावधानी रखनी पड़ेगी। इस दिन सर पर कोई समस्या के योग बन रहे हैं, तो सर दर्द का भी ध्यान रखें, आप अपने आंखों का भी ध्यान रखें, और उसके साथ साथ वाहन बहुत सोच समझ कर चलाएं। लेकिन उपाय करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। और उपाय क्या है? ओम नमः शिवाय, शिवाय नमः ओम का जप कीजिए, और उसके बाद 8 वर्ष से छोटी किसी कन्या को कुछ भी खाने पीने को सेवा भाव से दीजिए, काम पर जुट जाइए। मकर राशि, आपके लिए लाभ का दिन ये सिद्ध हो सकता है। इस दिन खूब मेहनत से अपने आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए, रुके हुए कार्यों को पूर्ण करने की कोशिश कीजिए। अच्छा है, लेकिन कुछ सावधानी रखनी होगी, और वो ये है, आप अपने रिश्तों को लेके, प्रेम संबंधों को लेके बहुत अलर्ट रहना, वहाँ परेशानी हो सकती है। और दूसरी चीज़ क्या है कि आज बहुत ज़्यादा तला हुआ और तीखा भोजन नहीं करिएगा। उपाय क्या करना है? लाल मिर्च का दान कर दीजिए, या उसके पाउडर का दान कर दीजिए, वो सब ठीक करेंगे। कुंभ राशि, आपके लिए समय अनुकूल है, इसलिए यदि आप प्रमोशन की बात करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो जरूर करिए। इस दिन फॉर्म्स भरिए। इस दिन आप एग्जाम दे रहे हैं, बातचीत करने जा रहे हैं, टेस्ट दे रहे हैं, ये आपके लिए अच्छा है। तो कुल मिला के दिन अच्छा है, बस कुछ सावधानी रखनी होगी, और सावधानी यह है पिता से मतभेद ना हो जाए, और उनके स्वास्थ्य का भी ख्याल रखें। उपाय क्या करना है? इस दिन को बेहतर बनाने के लिए आप गुड़ का दान जरूर कर दीजिए, या गुड़ की बनी हुई चीजें दुनिया में बांटिए, लोगों को बांटिए, तो वो सब ठीक करेंगे। मीन राशि, यह दिन भाग्य के रास्ते खोलेगा तो जरूर, लेकिन बहुत मेहनत करा के, और वो भी धीरे से। लेकिन कोई बात नहीं, खुल तो रहे ना, क्या ये कम है? बहुत सारे लोगों के तो भाग्य के रास्ते बंद हो जाते हैं, सोचिए आपके खुल रहे हैं। तो इसी पॉजिटिविटी के साथ काम पर लग जाइए। आलस्य का ये दिन नहीं है। रिश्तों के लिए थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना होगा, और यात्रा में सोच समझ कर चलें। बाकी कुल मिला के समय ठीक है। सावधानी, माँ का इस दिन विशेष ख्याल रखें। उपाय क्या करना है? पके हुए भोजन का दान करें, और उसमें बेसन का कुछ अवश्य होना चाहिए, तो सब ठीक करेंगे, चिंता ना करें। अब एक व्यथा लेते हैं। जिनकी ये व्यथा है, उन्होंने अपना नाम डिस्क्लोज करने के लिए मना किया है। उनकी डेट ऑफ बर्थ है 28 नवंबर 1983। उनका प्लेस ऑफ बर्थ है मोदीनगर। टाइम ऑफ बर्थ है 8:05 सुबह। वो जिनकी ये डेट ऑफ बर्थ है कहते हैं कि आई गॉट मैरिड विद समबडी ऑन 27 अप्रैल 2015। मैरिज डिड नॉट वर्क। ठीक, अब ये आगे कहती हैं, मैं पेरेंट्स के साथ हूँ, और ना आई एम सीकिंग फॉर डिवोर्स बट नॉट रीचिंग टू द रिजल्ट्स। कैसे ये डिवोर्स हो, ये अब ये जानना चाहते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि डिवोर्स ही नहीं हो पाता। और ये पूछ रही है इनका करियर आगे कैसा होगा। जी, ये बहुत ज़रूरी प्रश्न है। 2019 में जून से नवंबर के बीच में आपका करियर भी सेटल होगा। घर संबंधी कोई ना कोई छोटा बड़ा कार्य होगा, या वाहन संबंधी कोई ना कोई छोटा बड़ा कार्य होगा, और आपको इस जंजाल से, इस मुकदमेबाजी से भी मुक्ति प्राप्त होगी। आप क्या करेंगे? आप ओम ऐं ह्रीं क्लीं नमश्चंडिकाय, इसका जप रात में करेंगे, और श्वेत वस्त्र पहन के करेंगे, या सफ़ेद चादर ओढ़ लीजिएगा, सफ़ेद आसन पर बैठिएगा, पूर्व की ओर मुंह कर लीजिएगा, या दुर्गा जी की प्रतिमा के सामने बैठ जाइएगा। एक दीपक जलाना है, और इस मंत्र का कम से कम 1 माला, ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, वो जप करके फिर सोना है, और आप देखना चीज़ें सेटल होंगी। 1 वर्ष का ये नियम ले लीजिए। ठीक बच्चे, चिंता की कोई बात नहीं, अच्छा करेंगे प्रभु। लेते हैं व्यथा हरमीत पाल जी की है। 20 मई 1981 जालंधर, सुबह 9:10। कहते हैं कोई सच्चा दोस्त नहीं है, भविष्य में क्या है, खासतौर से 2018 में क्या है, और ज़्यादातर लोगों से मैं टॉकिंग टर्म्स में नहीं हूँ, भाई आदि से, और भविष्य क्या देश के बाहर बन सकता है। देखिए, आपकी स्थिति में सबसे बड़ी बात जो है वह है आपका वाणी दोष। राहु की वजह से आपको बहुत सफ़र करना पड़ता है। दूसरी चीज़,
आपकी गुरु की स्थिति भी अच्छी नहीं है, यानी विवेक अनुसार आप निर्णय नहीं लेते। कभी कभी जब बोलने का वक्त होता है तब तो आप नहीं बोल पाते, उसके बाद आप बोलते हैं और बहुत छोटी सी बात से भी आप क्षुब्ध हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं। हंसना सीखिए, लोगों की हंसी को या उनकी शरारतों को बर्दाश्त करना भी सीखिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उपाय क्या करेंगे वो नोट कीजिए। रोज़ाना 1 मुट्ठी आप मूंग की दाल को निकाल दिया करेंगे एक तांबे के बर्तन में, और बुधवार को वो जितनी भी हो वो बुधवार को इसी कन्या को दे दिया करेंगे। यह नियम जीवन पर्यंत अपना आपने निभाना है। दूसरी चीज़, नीले रंग के धागे में सफ़ेद चंदन की लकड़ी को पहन लीजिए या पेंडेंट को पहन लीजिए, और ये भी लाइफ लॉन्ग पहने रहिएगा। ये दोनों उपाय से मुझे लगता है साल भर के अंदर अंदर 12 महीनों के अंदर अंदर स्थिति बेहतर होनी शुरू हो जाएगी। ठीक। और अब वो विचार जो आपका दिन बना देगा। आज मैं जिनका विचार आपको दे रहा हूं, बता रहा हूं, उनको पूरी दुनिया नतमस्तक होकर प्रणाम करती है। उनकी वीरता के हम किस्से सुनाते हैं, उनसे खुद को या अपने नेताओं को या अपने बच्चों को तौलते हैं। वो हम सब की प्रेरणा है। मैं बात कर रहा हूं भगत सिंह जी की। भगत सिंह जी ने एक ऐसी बात कही जो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। जिंदगी तो अपने दम पर ही जी जाती है। फिर सुनिएगा, जिंदगी तो अपने दम पर ही जी जाती है, दूसरों के कंधे पे तो सिर्फ जनाजे उठाए जाते हैं। क्या बात है, रोंगटे खड़े हो गए होंगे आपके। इसलिए डरिए मत, हिम्मत से, ईमानदारी से अपने रास्ते पर चलिए, जिंदगी जिए। महान लोगों की महान बातें सामान्य लोगों को भी यदि उनकी जिंदगी में उतर जाए तो महान बना के दम लेती हैं। कफ को खत्म करने के लिए क्या कदम आपने उठाने हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि मैं बता चुका हूं, खास तौर से बच्चों के लिए जो दिमाग का काम करना चाहते हैं उनके लिए कफ का ठहरना बहुत नुकसानदायक सिद्ध होता है। भुनी हुई फिटकरी लगभग 10 ग्राम ले लीजिए और देसी खंड तो लगभग 100 ग्राम ले लीजिए और इनको बारीक पीस लीजिएगा, आपस में फिर अच्छे से मिला लीजिएगा और इनकी बराबर मात्रा में 14 पुड़िया बना लीजिएगा। अब करना क्या है, यदि आपको कभी भी खांसी होती है कफ की वजह से और वो सूखी खांसी है, यानी उसमें बलगम नहीं निकलता है, म्यूकस नहीं बाहर आता है, तो इसे लगभग 125 ग्राम गरम दूध के साथ 1 पुड़िया सोने से थोड़ी देर पहले ले लें। उसमें चीनी नहीं डालनी है दूध में, ये ध्यान रखें। अब आप कहेंगे कि कफ के लिए तो रात में दूध पीना ठीक नहीं है। यह दूध अनुपान है और ये इस उपाय के लिए ही किया जा रहा है, ठीक है। मैं पुनः कहता हूँ, यदि आपको कफ की कोई बहुत सीरियस परेशानी है तो चिकित्सक से सलाह लें। ये सामान्य घरेलू चीज़ें हैं, फर्स्ट एड की तरह से इसका इस्तेमाल करें। कुछ लोगों को गीली खांसी होती है तो उन्हें क्या करना, अनुपान का बड़ा, यानी किस चीज़ के साथ कोई औषधि ली जाती है उसका आयुर्वेद में बड़ा महत्व होता है। तो खांसी गीली यानी बलगम के साथ है तो 125 ग्राम गर्म पानी के साथ इसी पुड़िया को ले। पुनः सुने, सूखी है तो दूध के साथ, गीली है तो गुनगुने पानी के साथ या गर्मा गर्म पानी के साथ, जितना आप आराम से पी सकते हैं। मान लीजिए ये संभव नहीं है किसी कारण से, तो क्या करें, मुनक्के के बीज निकाल लीजिए और उसमें काली मिर्च भर दीजिए। 1 मुनक्के में लगभग 4 काली मिर्च भर के मुंह में रख लीजिए, थोड़ा चूसते रहिए और फिर उसके बाद चबाना शुरू कर दीजिए। ताकत भी आएगी दिमाग को और कफ भी होगा आपका ठीक। 5-7 दिन में कफ में आराम आएगा, खांसी में आराम आएगा। 15-20 दिन में आप अपने अंदर चैतन्यता महसूस करेंगे, एक्टिव आप अपने आप को महसूस करेंगे। एक और चीज़ है, सीतोपलादी, एक ऐसा मिक्सचर आता है, आप वैद्य जी से भी पूछ लीजिएगा इसे कृपा करके, मैं सिर्फ सूचना दे रहा हूँ उसकी। सीतोपलादी शहद के साथ
लेने से कफ खत्म हो जाता है। लंबे समय तक लेना होता है इसे, 1-2 वर्षों तक। तो आप इसे बनवा लीजिएगा वैद्य जी से। एक और चीज है मुलेठी। बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते हैं, इसके अनेक उपयोग हैं। मुलेठी एक ऐसी चीज है जो क्या कफ क्या पित्त जबरदस्त काम करती है। तो मुलेठी पाउडर में ले लीजिए, मुंह में रखिए लगभग 1 चम्मच और चूसिए। स्वाद बुरा नहीं होता, अच्छा स्वाद होता है इसका, हल्का सा मीठा मीठा, थोड़ा सा कसैला कसैला, अच्छा टेस्ट होता है। कफ अंदर से निकाल के खत्म कर देगी और आप खुद महसूस करेंगे अलर्ट, पढ़ने में मन लगने लगा, पढ़ने में रुचि होने लगी। ऐसी चीज है। कफ से परेशान लोगों को, ध्यान से सुनो बच्चा पार्टी, कफ से परेशान लोगों को ज्यादा से ज्यादा लिक्विड डाइट लेनी चाहिए। कफ से शरीर के अंदर पानी की कमी हो जाती है, जिससे कई रोग पनपते हैं। इसलिए कफ से परेशान लोगों को या नज़ले आदि से परेशान लोगों को खूब पानी पीना चाहिए और तरल चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए। और कफ को निकालने के लिए एक बहुत आपको बेस्ट उपाय बता रहा हूं, वो ये है गर्म पानी या गर्मा गर्म घर में बनाया हुआ सूप। इसके सेवन करने से कफ धीरे धीरे ढीला होता है, एकदम नहीं होगा, कई दिन लगेंगे और उसके बाद ये निकल जाता है। बाकी तो भाप के पानी का सेवन करने से बहुत अच्छा होता ही है। और कैसे करेंगे? पानी को डाला, उसमें यूकेलिप्टस का तेल की कुछ बूंदें डाल दी या पेपरमेंट ऑयल की 2-3 बूंदें डाल दी और टॉवल मुंह पे रख के ऐसे करके गहरी सांस लेनी शुरू करिए और देखिए कफ आपका धीरे धीरे बाहर आएगा। कफ बाहर आया और बुद्धि अंदर गई। तो बच्चों, या वो सारे लोग जो दिमाग का काम करते हैं, ये उपाय करें, खूब रनिंग करें, वॉकिंग करें, स्विमिंग करें, एक्सरसाइज करें और अपनी बुद्धि को खोलें। और चलते चलते विटामिन ए, सी और ई से भरपूर डाइट लीजिएगा। संक्रमण खत्म हो जाएगा, मस्त हो जाएंगे। और अब बोलेंगे आप राम राम, नमस्कार, भारत माता की जय। ये है एबीपी न्यूज, आपको रखे आगे।